जी गाइस, आज बना रहे हैं रसभरी। पहले एक कढ़ाई में 1 किलो दूध डाल के उसको अच्छी तरह उबाले दे रहे हैं 3-4। जी आधा गिलास सिरका का डाल दें दूध में। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये देखें दूध की शक्ल चेंज हो गई है। ये फुड़ियों को अच्छी तरह मसल लें। तो मसल के फिर इनके रसभरी टाइप लड्डू वगैरह बना लेने हैं इसके। अच्छी तरह मसलना है इसको। ये भी इसका पेड़ा बना लें जिस तरह आटे का बनाते हैं। बिल्कुल सख्त कर लेना है इसको। ठीक है, इस तरह इसके लड्डू बना लेने हैं। ये 1 गिलास पानी डाल दें कढ़ाई में, उसमें 1 चमची चीनी का डाल दें। इसकी चाश बना लें। ये देखें चीनी ब्राउन हो रही है, अच्छी तरह हम इसकी चाश बना लें बिल्कुल घाटे। ये देखें चाश तैयार है। अब इसमें जो लड्डू बनाए थे वो डाल दें इसमें। अच्छी तरह इनको पका लें। ये देखें रसभरी तैयार हो गई है। अब इसको 50 मिनट 1 घंटे के लिए रख दें। अच्छी तरह जज़ब हो जाएगी इसमें, यम्मी और टेस्टी।